वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग द VMJ-S2 हब। दोस्तों आज हम लोग आए हैं कानपुर के चिड़ियाघर में, तो आप लोगों को पूरा व्यू घुमाएंगे और देखेंगे स्वयं भी। तो चलिए आइए चलते हैं। अब हम लोग जा रहे हैं अंदर और ये लोग जा रहे हैं अपनी बाइक पार्किंग करने। तब तक हम लोग टिकट वगैरह लेंगे और सब आपको लोगों को दिखाएंगे। 70 रुपये की एक टिकट आप लोगों को पर व्यक्ति को मिलेगी यहाँ पे। तो एक व्यक्ति का 70 रुपये है। तो आप लोग आइए और आप लोग भी देखिए और घूमिएगा, इंजॉय कीजिएगा पूरा। बाकी तो हम लोग दिखाएंगे ही साथ में। गाइस ये लोग आ चुके हैं अपनी बाइक पार्किंग करके। अब हम लोग अंदर की तरफ चलते हैं। गाइस अंदर आने से पहले आप लोग इतना ध्यान रखिएगा, आपको मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है। बिना मास्क के आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। ये देखिए, आपका स्वागत करता है राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कानपुर, ये लिखा हुआ है यहाँ पर। चलिए अंदर चलते हैं। और ये देखिए पार्क बना हुआ है बहुत बड़ा सा छोटे बच्चों के लिए। यहाँ पर 12 साल से कम उम्र के बच्चे खेलते हैं और काफ़ी बढ़िया बना हुआ है। चलिए अंदर की तरफ चलते हैं। जैसे अंदर घुसेंगे यहाँ बैटरी कार स्टेशन बना हुआ है। यहाँ पे आप लोग किराए पे साइकिल वगैरह ले सकते हैं। ये आप लोगों को किराए पे मिल जाएगी आसानी से। जैसे आप अंदर आएंगे थोड़ी दूर पर आपको पत्तों का झुंड मिलेगा गाइस। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। देखिए सब एक साथ हैं। हमारे मित्र देखिए देख रहे हैं। गाइस ये हमारे पीछे मगरमच्छ का वो बना हुआ है। यहाँ पे धूप सेकते हैं मगरमच्छ। आप लोगों को दिखाते हैं पीछे, अभी आप लोगों को दिखाएंगे। ये देखिए गाइस मगरमच्छ, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए वो धूप सेक रहा है। देखिए कितना विशाल लग रहा है। गाइस हम लोग जा रहे हैं अब बंदर देखने। ये लोग देखिए जा रहे हैं। ये देखिए हमारा देसी बंदर, जो आसानी से आप लोगों को अपने इधर देखने को मिल जाएंगे। ये देखिए दक्षिण अमेरिका में पाए जाते हैं गाइस। ये बंदर भी बहुत प्यारा है। आप लोग भी आइए देखिएगा। गाइस यहाँ पे कोरोना की टेस्टिंग चल रही है, तो हम लोग जा रहे हैं कोरोना की टेस्टिंग कराने। देखिए मित्र हमारे टेस्टिंग करा रहे हैं, अपना नाम लिखा रहे हैं सब। गाइस हम लोग जा रहे हैं दूसरी जगह बोनर बंदर देखने के बाद। अब आगे जा रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं अब हम लोग। तो आगे आप लोगों के लिए चलते हैं। गाइस हम लोग जा रहे हैं पक्षी भी यार, फिर उसके बाद चलेंगे जुरासिक पार्क। आपको ले चलते हैं हमारे उत्तर प्रदेश के राष्ट्रीय पक्षी सारस के पास। आपको सारस का दिखाते हैं, कितने विशाल होते हैं ये। देखिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इनकी टांगे देखिए कितनी बड़ी बड़ी, इनके चोंच देखिए कितने बड़े हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं ये। आज चलते हैं दूसरी जगह।
देखिए गाइस स्पॉट डक है ये देखिए सामने है, ये तरबुकला था। ये देखिए नकटा पक्षी है ये, जो पानी में तैर रहे हैं। बत्तख के तरीके आप लोगों को लग रहे होंगे, लेकिन इनकी चोंच बहुत बड़ी बड़ी है गाइस। इनका तैरना बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए दोस्तों आपको मोर दिखाते हैं। ये देखिए मोर कितना सुंदर लग रहा है पास से। ये देखिए जा रहा है। उसके पंखुड़ी नहीं है, पीछे लग रहा है पर टूट गए थे। अब हम लोग बाहर की तरफ जा रहे हैं। चलिए आपको दिखाते हैं अब और पक्षी। ये देखिए इसका नाम है हीरामन तोता, नाम है इसका। ये हीरामन तोता है, कितना प्यारा लग रहा है। ये मैकाऊ तोता है, कितने छोटे छोटे सारे उड़ रहे हैं तोते। ये कितना प्यारा लग रहा है। कितने सारे बैठे हैं। मैकाऊ तोता है ये। चलिए आगे की तरफ चलते हैं। ये देखिए बजरीगर तोता है, कितना प्यारा लग रहा है। इस तोते का नाम है लेडी आर्मस्ट। कितना प्यारा लग रहा है। आइए आगे चलते हैं। देखिए गाइस लेडी आर्मस्ट तोते के बच्चे हैं। देखिए कितने सारे बच्चे हैं। आइए आगे ले चलते हैं। ये रजत पीजेंट है, दिख नहीं रहा है, शायद है नहीं। ये देखिए गाइस, ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं बत्तख हैं। एक पैर पे देखिए खड़ा हुआ है वो बत्तख। ये लोग बहुत बढ़िया तैर लेते हैं गाइस पानी में। चलिए आगे चलते हैं। ये देखिए हमारा प्यारा डायनासोर, जो अब नहीं है लेकिन देखने में कितना सुंदर लग रहा है, कितना बड़ा विशाल है। ये देखिए इसका मुंह कितना बढ़िया लग रहा है। ये हमारा पर्वतीय काला भालू, देख सकते हैं वो कॉर्नर पे बैठा है। आपको दिखाते हैं, वो देखिए। ये देखिए वो कुछ बजा रहा है, ऐसा लग रहा है अपने हाथ को हिला रहा है। आप देखिए बैठा है। जूम करके दिखा रहा हूँ तो गाइस आपको सही से ना दिखे, इसलिए आप लोग आइए यहाँ आके देखिए, आप लोग को काफ़ी अच्छा लगेगा। चलिए आपको अब तेंदुआ दिखाते हैं, कहाँ बैठा है। चलिए देखते हैं गाइस, वो देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा। देखिए ऊपर बैठा हुआ है, कितना शांत बैठा है, लग रहा सो रहा है। सो रहा गाइस लग रहा है। नहीं तो ये बहुत
ही एनर्जेटिक होते हैं गाइस वैसे ये। चलिए आपको अब चीता दिखाते हैं। यहाँ पे सूचना बोर्ड लगा हुआ है कि काफ़ी पास ना जाएं। ये देखिए गाइस, वाह कितना अच्छा लग रहा है गाइस। ये लग रहा है अपने बिल में जा रहा है, मतलब अपने घर के अंदर जा रहा है, नहीं बाहर आ गया। ये देखिए, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ये देखिए ये कहाँ जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है। देखिए लग रहा अपने दोस्त के पास जा रहा है वो भी। वाह गाइस कितना अच्छा लग रहा है। देखिए आप देख सकते हैं, ये भी देखिए, इसकी पूंछ देखिए गाइस कितनी अच्छी लग रही थी। देखिए ये अपने दोस्त के साथ बैठ गया है अब। वाह गाइस, क्या ये भी आराम कर रहा है। चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे, आपको भेड़िया दिखाते हैं। ये देखिए गाइस, आपको दिखाओ भेड़िया कितना अच्छा लग रहा है। ये देखिए एक और आया, ये देखिए उधर जा रहा है। ये लग रहा फानने की कोशिश कर रहा था लेकिन फान नहीं सकते, पूरी जगह से जाल लगा हुआ है, ये कहीं जा नहीं सकते हैं। ये देखिए आपको कुछ खापर दिखेगा। देखिए तो जाल से भी बाहर लगता है गाइस, जाल लगा हुआ है, गेट डरने कोई बात नहीं, आएगा नहीं बाहर। देखिए ये भेड़िया कैसे खड़ा है, देखिए कितनी अच्छी लग रही। ये हमारा EMU, ये गाय शुतुरमुर्ग के तरीके लगते हैं पर शुतुरमुर्ग नहीं है। शुतुरमुर्ग प्रथम स्थान पर है, उसके बाद ये आते हैं। ये देखिए वो खड़ा हुआ है सामने। अब आपको ले चलते हैं लकड़बग्गा के पास। देखिए आपको लकड़बग्गा दिख रहा होगा, मैं दिखाता हूँ जूम करके। ये देखिए मिट्टी में पूरा सना हुआ है, एकदम भीग गया मिट्टी में। देखिए कितने सारे कौवे इसको घेरे रखे हैं और लग रहा है सब अंदर हैं अपने रूम में। ये देखिए ये भी चला गया अपने रूम में, घुस गया अंदर। अब हम लोग आगे चलते हैं। देखिए ये पानी वाला पीने के लिए बना हुआ है गाइस। आइए आगे चलते हैं। वाओ गाइस, देखिए ये डायनासोर की मूर्तियाँ बनी हुई हैं, स्टैचू हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। इसके दांत देखिए, ये तो काफ़ी पुराने हो गए हैं और बहुत अच्छे लग रहे हैं, विशाल है काफ़ी। आइए आपको दिखाते हैं सांभर। ये देखिए सांभर, ये हिरन के तरीके लगते हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं। झुंड में बैठे हैं ये अपने अपने दोस्तों के साथ, धूप सेक रहे हैं लग रहा है। देखिए कितने विशाल जगह में है। सब बैठे हैं। चलिए ये अपना भारतीय पाड़ा गाइस। ये बंदर देखिए देख रहे हैं हम लोगों को, मुँह कर रहे हैं। अपने बच्चे के साथ था, आपको पाड़ा दिखाते हैं। वो देखिए पाड़ा बैठा हुआ है सामने, आराम कर रहा है ये भी। आइए आपको ले चलते हैं अब जयकाल सियार के पास। देखिए आपको सियार दिखाते हैं। ये देखिए आ गया सियार। देखिए वो भागा भागा इधर उधर भाग रहा है।
ये अंदर चला गया अपने रूम में। फिर एक आ गया बाहर, ये देखिए उधर चला गया। फिर चला गया अंदर, देखिए जा रहा है, वो खड़ा है। चलिए आगे चलते हैं। आपको कांकड़ दिखाते हैं, पार्किंग डियर, इसका नाम पार्किंग डियर है। ये शायद लग रहा है कुछ तरीके बात करते हैं, भूखते हैं। ये देखिए खड़ा है, कुछ खा रहा है। देखिए देख रहे हैं हमारे मित्र। ये देखिए चीतल, स्पॉटेड डियर, ये झुंड में रहते हैं गाइस। भाई आपको दिखाते हैं, वो देखिए कितने सारे हैं, खड़े हैं, देख रहे हैं। देखिए झुंड बना के सब बैठे हैं वहाँ पर धूप में। चलते हैं आगे की तरफ। ये देखिए जंगली सुअर, ये जंगली सुअर हैं, ये भी धूप में बैठे हैं, सेक रहे हैं धूप। ये आम सूअरों से अलग होते हैं गाइस, इनके मुंह थोड़े अजीब होते हैं, बहुत खतरनाक होते हैं। देखिए ये आराम कर रहा है धूप में बैठ के, इनका मुंह देखिए कैसा है, अजीब सा। अब आपको काला हिरन दिखाते हैं, आइए। ये देखिए काला हिरन, इसके सींग कितने प्यारे लग रहे थे। संघाई हिरन है ये। संघाई हिरन ये अधिकतर मणिपुर में पाए जाते हैं। ये देखिए चिंकारा, ये चिंकारा है गाइस, वो धूप में खड़ा है। देखिए आपको दिखाते हैं, वो देखिए धूप में खड़ा है।